हेलो फ्रेंड्स, आज मैं जो आपको ट्रीटमेंट बता रही हूँ, आज अभी जो सीजन चेंज हो रहा है तो कफ कोल्ड फीवर की प्रॉब्लम बहुत हो रही है। सभी लोगों को फीवर आ रहा है और कफ कोल्ड हो रहा है, तो उसके लिए हमें 3 स्केच पेन की ज़रूरत है, ब्लैक, स्काई ब्लू एंड ग्रीन कलर की। तो इसके लिए आप सबसे पहले ये जो ऊपर वाली लेयर है, ऊपर वाला जॉइंट है, दोनों बोथ इंडेक्स फिंगर के ऊपर वाले जॉइंट में आपको ब्लैक कलर लगाना है और ऐसे ही जो लिटिल फिंगर है उसमें भी आपको ब्लैक कलर लगाना है, बोथ इंडेक्स फिंगर बोथ लिटिल फिंगर में। उसके बाद में आपको जो सेकंड जॉइंट है बोथ इंडेक्स फिंगर का, उसमें ग्रीन कलर लगाना है और बोथ स्मॉल फिंगर में भी आपको ग्रीन कलर लगाना है। इस टाइप से पूरा आपको रिंग बना देना है वहां पर। और इसके बाद जो थर्ड इसी का बोथ इंडेक्स फिंगर का जॉइंट है, उसमें आपको यहाँ पर वापस से स्काई ब्लू कलर लगाना है। सेम फुल रिंग बना देना है। इस प्रकार के से आपके ये बोथ इंडेक्स फिंगर और बोथ लिटिल फिंगर में कलर लग जाएंगे। इसके अलावा आपको ये जो थंब है हमारा लेफ्ट थंब, उसमें भी आपको यहाँ पर ब्लैक कलर लगा देना है, बोथ जॉइंट्स में लगाना है आपको। ये इस प्रकार से आप ट्रीटमेंट कीजिए और अपने फीडबैक मुझे शेयर कीजिए। आपका को जो अगर कुछ इन्फेक्शन हो रखा है बॉडी में, कोई भी कफ कोल्ड फीवर की प्रॉब्लम है, तो इससे सॉल्व होगी। थैंक यू।